सो हेलो गाइस यार, अपने गेम यानी इंडियन व्हीकल सिमुलेटर 3D गेम के 3 ऐसे धमाकेदार अपडेट जो अपने गेम को हिलाकर धर रख देने वाला है। तो पहले नंबर पर अपना अपडेट आता है सभी ट्रैक्टरों का और कार का बोनेट रिमूव करने का ऑप्शन। जी हाँ भाई लोगों, अपने सभी ट्रैक्टरों में बोनेट रिमूव करने का ऑप्शन दे दिया जाएगा। एंड उसी के साथ भाई लोगों अपने इसी गेम में और ये कार क्रैश वाला ऑप्शन भी आ रहा है। आप लोगों को फोटो दिखा देता हूँ कुछ इस टाइप से। अगर आपकी जो कार होती है टक्कर मतलब लग जाता है तो इस क्रैश करने का ऑप्शन भी आ गया है। तो इसको सब मैं लास्ट में बताने वाला हूँ। एंड उसी के साथ यार अपने यहाँ पर आप लोग अपने एनपीसी को फॉलोइंग करवा सकते हो। तो सब कुछ यार लास्ट में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना। तो सबसे पहले यार भाई लोग अपनी जो कार डेमो में थी ब्राज़ील कार, तो इसको आप लोगों को दिखा देता हूँ। अपनी यहाँ पर उतर के मतलब अपनी जो कार है दिखा देता हूँ यार। थार से मैच हो रही है अपनी कार। आप लोग इधर से देखो यार, आप लोग बहुत से लोगों को इसका नाम भी नहीं पता होगा। तो ये देखो यार, इसका मॉडल वगैरह देखो, काफ़ी मस्त कार ऐड हुई है। एंड इसमें क्या चेंजिंग करवाना है तो आप लोग बता सकते हो यार कमेंट बॉक्स में। तो कमेंट ओपन है, तो वीडियो को एंड तक देखना यार, क्योंकि मैं बताने वाला हूँ आप लोग अपने ट्रैक्टर का जो बोनट है उसे कैसे रिमूव कर पाओगे। तो अपना काफिला मोड में आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखो यार, अपनी जो कार है केवल 3 ही कार स्पॉन हो रही है। एंड आप लोगों को साइड में यार एक बटन देखने को मिल जाएगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना। एंड यहाँ पर क्लिक करोगे तो अपनी कार मतलब बैक फॉन्ट ऑन कर दोगे तो ये अगर बैक पर करोगे तो अपनी कार पीछे जाएगी। एंड आप लोग कॉपी प्लेयर कर दोगे तो मेरे जैसे ही होगी। एंड इसके बाद यार एक और ऑप्शन आता है, काफ़ी सारे ऑप्शन है, काफिला मोड एंड कॉपी प्लेयर और ओवीटी प्लेयर। तो अपनी जो कार थी फंस गई थी तो इसे भी हम लोगों ने ऑन कर दिया। अब देखो यार ओवरिटी मतलब ये फुल ओवरिटी है, तो ओवरिटी में कैसा करें। एंड फॉलोइंग कर दिया मतलब ये कार मुझे फॉलो करते रहेंगे। एंड ये देखो यार कैसे मेरे मतलब साइड में आकर लग गए। एंड उन लोगों को भी देखना यार, वो देखो यार ये टक्कर मार दी ना मुझे। एंड वो भी आ रही है, देखना यार इसे भी ज़रूर टक्कर ही मारेगी। ये देखो कैसा भाई, अब कितना मज़ा आ रहा है। तो कमेंट बॉक्स में यार बता सकते हो कि आप लोग ये वाला अपडेट किस किस भाई को मिला है, किस किस बंदे को। तो ये ऑलरेडी अपडेट ये आप लोगों को काफ़ी पहले ही मैंने दे दिया था। देखो यार, आप लोग चाहे जहाँ भी चले जाओ आपके पीछे ये कारें ज़रूर आएंगी। ये देखो जैसे मतलब मुझे फॉलो कर रहे हैं। एंड उसके बाद भाई लोगों इन लोगों को मैं कीचड़ में मतलब फंसाता हूँ। तो देखो यार इनका रिएक्शन, ओ भाई साहब ये तो बहुत ही थार से भी तेज़ ये डिफेंडर कार है यार। ओ भाई साहब, एक तो यार हम लोगों को इसका नाम भी भूल जाते हैं हम लोग ना, तो अब क्या ही करें। और देखो यार क्या ज़बरदस्त अपनी कार को पीछे कर दिया है। और भाई लोगों वीडियो को लाइक कर लो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलो आगे आप लोगों को और भी बताता हूँ अपना जो कार क्रैश होने वाला अपडेट है। तो जैसा कि आप लोग अभी देखो यार, अभी हम लोग फंस गए। एंड यहाँ से हम लोग निकलते हैं पहले। तो देखो अपना थार भी मॉडिफाइड है। एंड आप लोगों को मतलब यहाँ से अपना ऑन कर रहे हैं ना, फिर आप लोग देखो यार, मैं आप लोगों को ड्रोन से दिखा देता हूँ ये लोग क्या कर रहे हैं। ओवरिटी प्लेयर मतलब ये लोग खुद पर मतलब एक साथ ही खेलेंगे, जैसे मल्टीप्लेयर ये खुद से खुद खेलेंगे। देखो यार कैसे ठोक रहे, इधर उधर जाएंगे और एक दूसरे को ठोकेंगे। तो ये वाला अपडेट काफ़ी अच्छा लगा मुझे तो। और मट मोड भी ठीक कर दिया गया है। एंड भाई लोगों अपना जो आप लोगों को दिखा देता हूँ थार क्रैश का। ये देखो यार अभी तो कुछ नहीं, लेकिन गाइस अभी अपने गेम में ये वाला अपडेट तो नहीं आया, क्योंकि भाई वो बात हो चुकी है, अपने गेम में ये अपडेट आ रहा है। भाई लोग आप लोग को फ़ोटो दिखा देता हूँ कुछ इस टाइप से। अपना जो मतलब थार क्रैश होगी कुछ इसी टाइप से रहने वाला है। और उसी के साथ यार अब आप लोग को एनपीसी में दिखा देते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दो यार एनपीसी देखना हो तो, क्योंकि ये वाला अपडेट आज है। जैसे आप लोग एनपीसी पर क्लिक करोगे तो आपको एनपीसी प्लस करने का ऑप्शन है। जैसे ही प्लस करोगे तो आपको यहाँ पर एक सिक्योरिटी कोड देखने को मिल जाएगा। फिर उसको आप अपने कैरेक्टर को चेंज करोगे तो लेडीज आएगी। एंड उसके बाद अपना ये ताऊ आएगा। फिर उसके बाद और इसको चेंज करोगे तो फिर प्लस पर क्लिक करोगे तो वो कहाँ गया यार, वो वाला बुढ़ा
ओए किधर गया वो बच्चा आया, देखो यार। फिर आपको इतना करना है, फिर प्लस पर क्लिक करोगे तो ये बुढ़ा आ जाएगा। और उसके बाद यार फुल करोगे, मतलब इतना थोड़ा थोड़ा करोगे, फुल करोगे तो अपना पुलिस आएगी। देखो यार किधर गई अपनी पुलिस, वो आ गई ना। एंड आप लोग चाहे जितना एनपीसी मंगा लो, कुछ नहीं होने वाला, आपका फ़ोन जल्दी से लैग नहीं करेगा। तो देखो यार मैंने इतने सारे एनपीसी मंगा लिए, कोई कहीं से निकला है, कोई कहीं से, धरती से, आसमान से, पता नहीं यार मेरा कैरेक्टर में कौन सा है यार, किधर गया समझ कुछ नहीं आ रहा। तो बताओ यार ये वाला अपडेट कैसा लगा? ये तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एंड अपनी थार, ओ चलो यार अपने थार में बैठे हैं। एंड अभी देखना ये कैसे चोर के जैसे मेरे पीछे पड़ जाएंगे, मानो कि मैं कुछ चोरी किया। वो भाई देखो यार कितना खतरनाक मेरे पीछे पड़ गए ये लोग। आप लोग चाहे जहाँ चले जाओ, आपके पीछे जरूर ही ये लोग आएंगे। तो देखो यार एकदम भाई साहब कितना खतरनाक। एंड उसी के साथ अपने गेम में अभी इतने ही एनपीसी आए ना, तो अगली बार अपडेट में अपने कुछ इस टाइप से एनपीसी रहने वाले हैं। जी हाँ भाई लोगों, ये फोटो दिखा दिया है एंड अपना एनपीसी में रोक दिया। तो कहाँ गया यार, मैं इधर तो गायब हो गया, क्या आप लोग में दिख रहा हूँ? वो देखो यार मेरा टी शर्ट ही अलग है। एंड हम लोग इधर से कूद के आ गए, देखो कैसे आ रहे हैं मेरे पास। एंड इसको कर देते पूरा माइनस, तो आप लोग इसको माइनस भी कर सकते हो। और यार अपना जो अपडेट है, आप लोगों को सारा अपडेट देखने को मिल गया होगा, बस यही अपडेट अभी तक नहीं मिला होगा। तो ये अपडेट मैं बिल्कुल फ्री में दे रहा हूँ। तो यार आप लोग मेरे से अपडेट ले नहीं पा रहे हो, तो यार अब आप लोगों को और भी कुछ दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखो यार पहले अपना जो कैरेक्टर है कैसा दिखने वाला है, काफ़ी तगड़े आए हैं। तो अपना जो भाई लोगों को बोनट रिमूव करने का ऑप्शन है, स्वराज ट्रैक्टर, महिंद्रा ट्रैक्टर, इन जैसे ट्रैक्टर्स में दे दिया गया है। पहले तो आप लोगों को अपना जो ट्रैक्टर है उससे मतलब उस ट्रैक्टर को दिखा देता हूँ यार, मतलब जिसमें पहले सेट था उसमें कैसा है। यहाँ पर देखो यार इसका बोनट देखो यार कैसा रिमूव है। और आप लोग बताओ यार कैसा ये वाला अपडेट आप लोगों को लगा? बार बार इसको ऑन करोगे तो आपका जो बोनट है खुद पर खुद खुल जाएगा, मतलब ऑफ हो जाएगा, रिमूव था अनरिमूव हो गया। तो अब आप लोग देखो यार ये अपडेट ना अभी आया नहीं है, ऐसे अपडेट ना, तो अपने जो स्वराज ट्रैक्टर है मतलब आ रहा है अपडेट यार, डेवलपर से हम लोगों ने बात कर ली है, तो अपने गेम में ही अपडेट आ रहे हैं। और भाई लोगों मैं आप लोगों को फ़ोटो दिखा देता हूँ, कुछ इस टाइप से अपना जो बोनेट रिमूव होने वाला है। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार, फटाक से डिमांड कर देना आप लोगों को ये अपडेट कब चाहिए। सो ऑल द बेस्ट, बाय।